Hello guys, welcome to our YouTube channel Business Gyan Academy पर. Today in this video section we are discuss about nature and scope of cost accounting. आज के इस वीडियो सेक्शन में हम बात करने जा रहे हैं कि नेचर एंड स्कोप क्या होते हैं कॉस्ट अकाउंटिंग के. सो गाइस बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं यह वीडियो लेक्चर. नेचर एंड स्कोप ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग. यदि हम बात करें नेचर एंड स्कोप ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग की तो यहाँ पे कुछ नेचर एंड स्कोप दिए गए हैं जिनको मैं वन बाय वन डिस्कस करूंगा. ओके, यदि हम बात करें नेचर की तो इसमें फर्स्ट है कॉस्ट अकाउंटिंग इज द मेन पार्ट ऑफ अकाउंटिंग. जी हाँ, जो कॉस्ट अकाउंटिंग होता है वह मेन पार्ट होता है किसका? अकाउंटिंग का. हमको पता है अकाउंटिंग तीन टाइप की होती है, कॉस्ट अकाउंटिंग, फाइनेंशियल अकाउंटिंग एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग. तो उस अकाउंटिंग में से ही हमने कॉस्ट अकाउंटिंग को लिया गया है. तो हम क्या कह सकते हैं, जो कॉस्ट अकाउंटिंग होती है वो मेन पार्ट होती है किसका? अकाउंटिंग का. ओके, नेक्स्ट की बात करते हैं. कॉस्ट अकाउंटिंग इज साइंस एज वेल एज आर्ट. जी हाँ, यदि हम बात करें नेचर की तो कॉस्ट अकाउंटिंग अपने आप में साइंस भी है और आर्ट भी है. साइंस कहते हैं क्योंकि हम जब कॉस्ट अकाउंटिंग करते हैं तो हम उसमें कुछ प्रिंसिपल्स को लेकर के चलते हैं. ठीक है, और तो क्या हो गया, ये यहाँ पे साइंस हो गया. और उन प्रिंसिपल्स को कॉस्ट अकाउंटिंग में कैसे यूज करना है, कहाँ यूज करना है, ये भी अपने आप में क्या है, कला है. तो हम कह सकते हैं जो कॉस्ट अकाउंटिंग है वो अपने आप में साइंस और आर्ट दोनों है. ओके, नेक्स्ट नेचर की बात करते हैं. नॉलेज अबाउट टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन एज कॉस्ट पर यूनिट. जी हाँ, कॉस्ट अकाउंटिंग हमको क्या करता है, हमको नॉलेज प्रोवाइड कराता है अबाउट द कॉस्ट ऑफ द प्रोडक्शन. जी हाँ, हम जो पार्टिकुलर प्रोडक्शन करने जा रहे हैं उसकी टोटल क्या होगी या उस प्रोडक्ट की कॉस्ट पर यूनिट, जी हाँ, पर यूनिट की कॉस्ट कितनी होगी उसके बारे में हमको नॉलेज प्रोवाइड कराता है कौन? कॉस्ट अकाउंटिंग. ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं. अंडर कॉस्ट अकाउंटिंग डिटेल रिकॉर्ड्स आर मेंटेन ऑफ मटेरियल, लेबर एंड एक्सपेंसेस. जी हाँ, कॉस्ट अकाउंटिंग के अंतर हम क्या करते हैं, हम डिटेल रिकॉर्ड क्या करते हैं, मेंटेन करके रखते हैं. किस किस के? कि जो भी हम पार्टिकुलर प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करने जा रहे हैं, प्रोड्यूस करने जा रहे हैं, उसमें टोटल कॉस्ट ऑफ मटेरियल कितनी लगी है, टोटल कॉस्ट ऑफ लेबर कितनी लगी है एंड टोटल कॉस्ट ऑफ एक्सपेंसेस, उसमें एक्सपेंसेस कितने हुए हैं, उन सब की जो कॉस्ट है वो मेंटेन करके रखता है कौन? कॉस्ट अकाउंटिंग. ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं. इट डिटरमिन द कॉस्ट ऑफ इनकम्प्लीट वर्क. जी हाँ, जैसे कि हमको पता है हम कोई भी पार्टिकुलर प्रोडक्ट बना रहे होते हैं तो वो डिफरेंट स्टेजेस से होकर के गुजरता है. ठीक है, तो कॉस्ट अकाउंटिंग हमको हेल्प करता है कि हमारा कौन सा वर्क इनकम्प्लीट रह गया है, क्योंकि कॉस्ट अकाउंटिंग हमको बताता है कि प्रत्येक स्टेप पर उस प्रोडक्ट में कितना खर्चा आ रहा है. ठीक है, यदि हमारे पास कॉस्ट बची हुई है तो सीधी सी बात है कोई ना कोई स्टेप बचा हुआ है. अब कोई ना कोई स्टेप बचा हुआ है तो सीधी सी बात है जो हमारा इनकम्प्लीट वर्क है वो भी यहाँ पर शो हो रहा होगा. किसमें? कॉस्ट अकाउंटिंग में. ओके, तो ये हमको हेल्प करता है कि जो कौन सा हमारा काम इनकम्प्लीट है या कौन सा हमारा प्रोसेस इनकम्प्लीट है किसी भी प्रोडक्ट के मैन्युफैक्चरिंग को लेकर. ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं स्कोप ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग. यहाँ पे कुछ स्कोप है कॉस्ट अकाउंटिंग के जिनको मैं वन बाय वन डिस्कस करूंगा. ठीक है, सो बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ कॉस्ट. जी हाँ, कॉस्ट अकाउंटिंग हमको हेल्प करता है किसी भी प्रोडक्ट की जो कॉस्ट होती है उसको क्लासिफाइड करने में. कैसे क्लासिफाइड करने में? कि जो हमारा प्रोडक्ट है उसका नेचर क्या है, उसकी क्वालिटी क्या है, उसकी क्वांटिटी क्या है, या वो किस तरीके का वर्क करता है. ठीक है, इन सभी के बेसिस पर हम क्या करते हैं, अपने प्रोडक्ट की जो कॉस्ट है उसको क्या कर सकते हैं, क्लासिफाइड कर सकते हैं. ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं कॉस्ट एनालिसिस. जी हाँ, कॉस्ट अकाउंटिंग हमको हेल्प करता है किसी भी प्रोडक्ट की कॉस्ट को एनालिसिस करने में कि जितने भी हमने प्रोसेस फॉलो अप किए हैं उसके बाद जो हमारा जो पार्टिकुलर प्रोडक्ट बनकर तैयार हुआ है उसकी जो कॉस्ट है वो कितनी है, उस चीज को एनालिसिस करने में कॉस्ट अकाउंटिंग बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होता है. ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं कॉस्ट रिकॉर्डिंग. जी हाँ, जो कॉस्ट अकाउंटिंग होता है हम उसके थ्रू क्या करते हैं, हम पार्टिकुलर प्रोडक्ट की कॉस्ट को रिकॉर्ड करते हैं, उसकी टोटल कॉस्ट एंड पर यूनिट कॉस्ट
कितनी आई है, उन सबका डिटेल रिपोर्ट किसमें करते हैं, कॉस्ट अकाउंटिंग में करते हैं। ओके, नेक्स्ट देखते हैं कॉस्ट कंट्रोलिंग। जी हाँ, कॉस्ट कंट्रोलिंग इज द मेन पार्ट ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग। इसमें क्या होता है, कॉस्ट कंट्रोलिंग में हम क्या करते हैं, जब हमको पता होता है कि जो हमारा पार्टिकुलर प्रोडक्ट है वो डिफरेंट स्टेज से गुजर के आएगा, तो हमें पता होगा कि उसमें कितना मटेरियल लग रहा होगा, ठीक है, कितनी उसमें लेबर लग रही होगी, कितनी उसमें एक्सपेंसेस लग रही होंगी। तो कॉस्ट अकाउंटिंग हमको क्या करता है, कहीं ना कहीं हमको हेल्प करता है उन सब चीज को कंट्रोल करने में। जब मटेरियल कंट्रोल होगा, लेबर कंट्रोल होगी, एक्सपेंसेस कंट्रोल होगी, तो सीधी सी बात है एक पार्टिकुलर प्रोडक्ट की जो कॉस्ट है वो ऑटोमेटिकली कंट्रोल हो जाएगी। ओके, नेक्स्ट देखते हैं कॉस्ट कंपैरिजन। जी हाँ, कॉस्ट कंपैरिजन, इसमें क्या होता है, कॉस्ट अकाउंटिंग हमको हेल्प करता है किसी भी प्रोडक्ट की जो कॉस्ट होती है उसको अदर प्रोडक्ट की कॉस्ट से कंपैरिजन करने में। या हम कह सकते हैं कि पास्ट के बेसिस पर कि पिछले टाइम उस पार्टिकुलर प्रोडक्ट की कॉस्ट कितनी आई थी और अब कितनी आ रही है। यदि पहले कम आई थी अब ज्यादा आ रही है तो क्यों आ रही है, उस चीज का कंपैरिजन करते हैं। ठीक है, तो कहीं ना कहीं हमको बहुत ही हेल्पफुल होता है कॉस्ट अकाउंटिंग टू कंपैरिजन कॉस्ट ऑफ द प्रोडक्ट। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं कॉस्ट रिडक्शन। जी हाँ, कॉस्ट रिडक्शन, कॉस्ट अकाउंटिंग हमको क्या करता है, हेल्प करता है किसी भी पार्टिकुलर प्रोडक्ट की कॉस्ट को रिड्यूस करने में। ठीक है, यह पार्ट होता है कॉस्ट कंट्रोलिंग का ही, हम इसको कॉस्ट कंट्रोलिंग की तरह ट्रीट करेंगे कि जैसे हम उसमें देखते थे कि लेबर कहाँ यूज हो रही है, एक्सपेंसेस कहाँ लग रहे हैं एक्स्ट्रा, उन सबको क्या करता है, रिड्यूस कर देता है। ठीक है, तो एक कहीं ना कहीं क्या कर रहा है, कॉस्ट रिडक्शन का काम कर रहा है। उस कॉस्ट जो उस पार्टिकुलर प्रोडक्ट की कॉस्ट है वो ऑटोमेटिकली क्या हो रही है, रिड्यूस हो रही है विद द हेल्प ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं कॉस्ट रिपोर्टिंग। कॉस्ट रिपोर्टिंग इसमें क्या आता है, जैसे कि मैंने पहले बताया, हम कॉस्ट अकाउंटिंग में टोटल यूनिट एंड टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को रिकॉर्ड करते हैं। ठीक है, जब हमने उन सब चीज को रिकॉर्ड किया है तो हम क्या करेंगे, एक रिपोर्ट तैयार करेंगे जिसके बेसिस पर हम पता करेंगे कि जो हमारा पार्टिकुलर प्रोडक्ट है उसकी जो कॉस्ट है वो ज्यादा आ रही है या कम आ रही है। वो किसके बेसिस पर रहेंगे, कॉस्ट रिपोर्टिंग के बेसिस पर एक रिपोर्ट तैयार करेंगे तभी तो हमें पता चलेगा। ठीक है, तो हम कह सकते हैं जो कॉस्ट अकाउंटिंग है वो हमको हेल्प करता है कॉस्ट रिपोर्टिंग में। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं कॉस्ट ऑडिट। जी हाँ, कॉस्ट ऑडिट में हम क्या करते हैं, जो हमने रिपोर्ट तैयार की है उस रिपोर्ट को यह जांच करना कि वो रिपोर्ट सही है या गलत है, कोई कुछ चीज में ज्यादा या कम तो नहीं हो रही। ठीक है, ऑडिट का काम बेसिकली होता है कि उसकी शुद्धता की जांच करना कि जो हमारे पास डेटा है वह कितना शुद्ध है। इन सभी चीज की हम जानकारी किस में देते हैं, कॉस्ट ऑडिट में देते हैं। सो गाइस, बेसिक तो यही थे नेचर एंड स्कोप ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग।